दोस्तों, छींकना, खांसना और हिचकी आना शरीर की अन्योन्य क्रियाएं हैं। लेकिन दोस्तों, उसी में मैं आपको बता दूं, हिचकी से वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है। जी हाँ दोस्तों, यह है चार्ल्स ऑब्जर्ने। इनके नाम से सबसे लंबे समय तक हिचकी करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने लगातार 68 साल तक हिचकी की। इनकी हिचकी साल 1922 में शुरू हुई और साल 1990 में जाकर बंद हुई। इस दौरान उन्होंने लगभग 43 करोड़ बार हिचकी ली थी। तो दोस्तों, इनके बारे में जानकर आपको कैसा लगता है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।